Akash in 9th standard. So I joined early, I gave Anthe in 8th standard. Pretty much a game-changing moment for me. Now I'm competing all across India. Good afternoon, all of you, and welcome back to your favorite channel. Let's see ki kon kon punctual hai, kon kon already aa chuka hai abhi. Well, I can see Aditi is already here. Hey, Aditi. Hi, Sunita. Hi, Neha, Daisy, Akanksha, Pooja. Good afternoon, all of you. Good afternoon. Haan, good evening bhi chalega waise. Good evening. Hey, Harshit. Advaya. Hey, by the way, you people remember? हमने physical and chemical changes start किया था, हमने पूरा chapter cover कर लिया था, but जब तक हम इसके NCERT questions discuss नहीं करेंगे, तब तक picture बाकी है. Some glitch? Okay, we thought there is some glitch, but thankfully, कोई problem नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है. मुझे good to go मिल गया यहाँ studio से. So, before we get started here, आप भी मुझे good to go दे दो यार. एक बार chat में मुझे बता दो. देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, सब बढ़िया चल रहा है कि नहीं? क्या ये physical chemical changes के ऊपर जो tick लगाया है, वो दिख रहा है कि नहीं? फटाफट से, let me know. Good evening, Ashutosh. Hi, Kanak. Thank you, Sonia. Sonia ne yaar bahut sare thumbs up de diye ki sab badhiya chal raha hai. Mama, bilkul tension mat lo. Yes, thank you so much, all of you. Hi, Kavya. Hey, Utkarsh. I am doing really well. Thank you so much. I hope आप सब भी बहुत बढ़िया हो यार. And by the way, जिसमें बात करी थी कि आज हम physical and chemical changes के NCERT questions discuss करने वाले हैं. I want to know this from you first. क्या आप लोगों ने अच्छे से ये chapter revise किए? Because I want this session to be very interactive. I want this session to be very lively. और इस live session को lively आपने बनाना है. That means आपकी revision जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए. Is it? अच्छे से रिवाइज करके आयो? यस हर्षित बच्चा, अनुराग, आशुतोष, तेजस, बाबूलाल इज सेइंग कि मेंटी भी करा दो. सो चलो प्रॉमिस करते हैं आपको कि मेंटी भी होगा, बट पहले एनसीईआरटी क्वेश्चंस, ठीक है? पहले ये कवर करते हैं, देन डेफिनेटली मेंटी क्विज भी करेंगे. फर्स्ट क्लास, नाइस, गुड टू नो दैट काव्या. Alright, so let's get started. But I hope आप सबने session like कर लिया. नहीं किया तो कोई बात नहीं, फटाफट से hit the like button. And just like Kavya, if there is anybody else जो आज first time class attend कर रहे हैं, session attend कर रहे हैं, so please subscribe to the channel right away. Thank you Hitesh, अरे वाह, इतने सारे thumbs up. Awesome, and I can see so many of you. आप मेरे को reply नहीं कर रहे. अरे नहीं पुष्पिता, बिल्कुल ऐसा नहीं है यार. देखो, I just read your comment अभी. Very good Vivek, यार already subscribed. Yes Kiran, complete हो चुका है chapter. अब उसके NCERT solutions discuss होंगे आज. Oh, class 6 का mentee. अरे वाह. Good, good, awesome. चलो, let's get started. या start करते हैं. सबसे पहले, सबसे important information. I hope आप सबने register कर लिया है already. मतलब ये ऐसा नहीं कि जैसे कहते हैं ना कि बार-बार डंडा देना पड़ रहा है. ऐसा नहीं होना चाहिए. अंदर से आना चाहिए कि यार ये exam बहुत important है. क्योंकि आपको पता है exam बहुत important है for your growth, for your understanding of your own syllabus, of your own knowledge. तो उसके लिए आई होप सबने रजिस्टर कर लिया है. क्योंकि यार अब देखो, एग्जाम डेट्स
बस दे अराउंड द कॉर्नर, मतलब रजिस्ट्रेशन भी पहले बंद हो जाता है, स्कोप है अभी भी अगर अभी तक रजिस्टर नहीं किया। बहुत बच्चों का एग्जाम होने ही वाला है अब, बट अगर अभी तक आपने नहीं एनरोल किया फटाफट से एनरोल कर लो यार, क्योंकि बहुत जल्द रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगी। लास्ट के कुछ दिन आपके पास रह गए हैं, प्रिपरेशन हमने आपको कराई है, मॉक टेस्ट आपको अवेलेबल है एंड बेनिफिट्स तो इसके एंडलेस है, वी ऑल नो दैट राइट। हे आर्यन, नो बच्चा, नॉट एट ऑल, कोई बात नहीं उमा, नॉट अ प्रॉब्लम। हे कोमल, यस तनिष्का, बिल्कुल बिल्कुल। एंड गाइस, बहुत सारे न्यू बच्चे यहाँ आए हैं तो ये तो बिल्कुल बोलना बनता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू कि धीरे धीरे वी आर ग्रोइंग दिस फैमिली बिकॉज ऑफ योर लव, बिकॉज ऑफ योर सपोर्ट। 50 के तैयार हो, 25 के हो गए, 30 के हो गए, अब नेक्स्ट क्या है, 50 के। आई होप यू ऑल आर रेडी फॉर दिस 50 के, यस। फटाफट से आई वॉन्ट यू टू सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया, आई वॉन्ट यू टू कॉल योर फ्रेंड्स ताकि हम सब साथ में सेशन अटेंड कर सके। काव्या, रीकैप बच्चा पक्का कराएंगे, जैसे जैसे आज हम एनसीईआरटी के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट्स भी रिवाइज हो जाएंगे। हे किरण, हाँ हाँ, नाइस, गुड हितेश, अच्छा बढ़िया बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल 50K करना है, फटाफट से करना है। अगर अभी तक सेशन लाइक नहीं किया पहले तो लाइक कर दो यार, नॉट डन, हम सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी के डिस्कस करने वाले हैं तो यार डेफिनेटली एक लाइक तो बनता है ना, तो लाइक कर दो। सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो एंड स्प्रेड द वर्ड, सी इफ यू लाइक द सेशंस। जैसे हम यहाँ पे सेशंस लेते हैं, हर टाइप के सेशंस लेते हैं यार, अकेडमिक्स भी हैं यहाँ पे, आप जो चैप्टर बोलते हो वो कवर हो जाता है, फिर आपका मेंटी क्विज आता है जो आपका फेवरेट पार्ट है कि हाँ मैम मेंटी करा दो, बस भर भर के मेंटी भी होता है। देन आप कहते हो कि मैम टेंशन हो रही है, एंग्जाइटी हो रही है, थोड़े से सेशंस उससे रिलेटेड हो जाए तो वो भी है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए भी है, लाइक लिटरली एवरीथिंग। तो यार ये सब कुछ आपको यहाँ मिलेगा एंड यू आर द प्रूफ, योर ग्रोथ इज द प्रूफ दैट यू नो ऑल दिस इज वर्किंग एब्सोल्युटली फाइन। सो फटाफट से अपने फ्रेंड्स को भी बताओ, लेट देम ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ दिस फैमिली। मैम विल यू राइट द नेम ऑफ दोज हु विल आंसर फर्स्ट? यस आई विल, डेफिनेटली आई विल। यस सो नाइस, सो नाइस ऑफ यू, आई होप सब तैयार हैं। आशुतोष ने बोला कि मैम क्या उस बच्चे का नाम बोर्ड पर आएगा जो आंसर करेगा फटाफट से? तो बिल्कुल आएगा यार, लास्ट टाइम हमने क्या किया था, हमने ना नेम्स लिखने स्टार्ट कर दिए थे, हूसोएवर वाज आंसरिंग हम नेम लिखते थे जो पहले आंसर करते थे, आज बिल्कुल वैसे ही करेंगे। आई थिंक दैट्स लाइक अ गुड आइडिया, तो लेट्स गेट स्टार्टेड एंड द फर्स्ट क्वेश्चन इज देयर ऑन योर स्क्रीन। आता है तो बहुत अच्छी बात है, रिवाइज करो, नहीं आता है तो साथ में लर्न करेंगे आज, ठीक है। Classify the changes involved in the following processes as physical or chemical changes. Photosynthesis. क्या लगता है photosynthesis कैसा change है? Physical change है जिसमें कोई नया substance नहीं बनता, या chemical change है जिसमें new substance बन जाता है? मुझे तो नहीं पता, तुम लोग बताओगे. What kind of a change is this? And the first one to answer is Ashutosh only. Yes, कोमल, देख लिया मैंने आपको, इंदु ने भी आंसर किया है, संस्कृति ने भी किया है, तो फोटोसिंथेसिस आप लोग बोल रहे हो कि मैम केमिकल है, ठीक है। आशुतोष ने भी आंसर किया है, इंदु ने भी आंसर किया है, ठीक है यार, नेक्स्ट पार्ट बताओ अब फटाफट से। डिजोल्विंग शुगर इन वॉटर, पानी था यार उसमें शुगर डिजोल्व कर दी, ये कैसा चेंज है, फिजिकल है कि केमिकल है? पार्ट बी नाउ, लेट्स सी सबसे पहले पार्ट बी का आंसर किसने दिया है। एंड फर्स्ट वन टू आंसर दिस इज तेजस, एंड देन लक्ष्य इज आल्सो आंसर्ड कि फिजिकल है, वेरी गुड। तेजस एंड लक्ष्य दोनों ने आंसर कर दिया है कि डिजोल्विंग शुगर इन वॉटर फिजिकल चेंज है, कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा मैम इसमें, ठीक है बढ़िया। नेक्स्ट बताओ, सी बर्निंग ऑफ कोल,
ये कैसा चेंज है? सबसे पहले आंसर किया है सी पार्ट का उत्कर्ष ने. वेरी गुड उत्कर्ष. एंड संस्कृति इज ऑल्सो आंसर्ड. उत्कर्ष एंड संस्कृति दोनों ने बोला कि बर्निंग ऑफ कोल केमिकल है. अभी डिस्कस करेंगे सारे पार्ट्स एक एक करके. बट लेट्स सी कि यहाँ पे लिस्ट, अरे ये तो जगह ही भर गई यार. तुम लोग कितने फटाफट आंसर कर रहे हो. ओके, मेल्टिंग ऑफ वैक्स. वैक्स जो है वो मेल्ट कर रही है, सॉलिड से लिक्विड फॉर्म में जा रही है. अब ये फिजिकल चेंज है कि ये केमिकल चेंज है? एंड सबसे पहले आंसर करा है गायत्री और हितेश ने. वेरी गुड. गायत्री ने भी सही आंसर दिया है, हितेश ने भी सही आंसर दिया है कि मेल्टिंग ऑफ वैक्स जो है वो फिजिकल चेंज है. अच्छा, बीटिंग एल्यूमिनियम टू मेक एल्यूमिनियम फॉइल. एल्यूमिनियम को बीट कर दिया शीट्स की फॉर्म में ताकि वो फॉइल बना दे. अब यार ये फिजिकल है कि केमिकल है? हाँ, फोर पार्ट्स डन ना. लेट्स सी. नेहा एंड तेजस. तो तेजस का तो नाम ऑलरेडी यहां पे है. नेहा ने भी सही आंसर दिया, बीटिंग एल्यूमिनियम टू मेक एल्यूमिनियम फॉइल है. तो वो फिर भी एल्यूमिनियम है, तो कैसा चेंज हुआ? फिजिकल चेंज हुआ. डाइजेशन ऑफ फूड, फूड डाइजेस्ट हो रहा है यार. अब ये फिजिकल चेंज है कि केमिकल चेंज है? फटाफट से लास्ट पार्ट. विवेक इज सेइंग फिजिकल डाइजेशन. थोड़ा सा ध्यान से सोचो विवेक. एफ पार्ट. अच्छा, आपने ई का बोला था विवेक. ठीक है ठीक है. नेहा एंड नारेन कह रहे हैं कि केमिकल है. नेहा का नाम ऑलरेडी है. वेरी गुड वेरी गुड. बस नारेन का नाम लिख देते हैं. वेरी गुड ऑल ऑफ यू. यू हैव जस्ट सॉल्व क्वेश्चन नंबर वन. मतलब मेरा टास्क तो ईजी हो गया आज. यू पीपल आर सॉल्विंग आंसर्स. येस नालिनी, यू ऑल्सो टोल्ड. येस मधु, आपने भी बताया. ऑल राइट, चलो एक बार सारे पार्ट्स डिस्कस करते हैं. आप लोगों ने भी जो आंसर बताए हैं एक बार डिस्कस करते हैं एक एक करके. फोटोसिंथेसिस. फोटोसिंथेसिस एक केमिकल चेंज है क्योंकि नए सब्सटेंसेस बन रहे हैं. कैसे बन रहे हैं यार? कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट कर रहा है, कंबाइन कर रहा है सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में, और दो न्यू प्रोडक्ट्स बना रहा है, ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज. अब ऑक्सीजन बहुत अलग है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर से, ग्लूकोज बहुत अलग है. नया सब्सटेंस बन गया, तो कैसा चेंज है? केमिकल चेंज है. नेक्स्ट, डिजोल्विंग शुगर इन वाटर. यहाँ पे बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, तो ध्यान से सुनेंगे. Yes, बच्चा, हर हर क्वेश्चन में आपके नेम्स लिखे जाएंगे, डोंट वरी. ओके, शुगर को वाटर में डाल दिया, कोई नया सब्सटेंस तो नहीं बन रहा. अगर मैं वाटर को इवेपोरेट करा दूं तो पीछे शुगर रह जाएगी. नो न्यू सब्सटेंस इज बीइंग फॉर्म्ड, सो इट इज अ फिजिकल चेंज. नेक्स्ट देखते हैं, बर्निंग ऑफ कोल. अब कोल बर्न कर रहा है यार. जब हम कोल को बर्न करते हैं तो न्यू सब्सटेंस बनता है, गैसेस रिलीज होती है. एक बार वो रिलीज हो गई वो वापस थोड़ी आएंगी. कार्बन डाइऑक्साइड जो एक नया सब्सटेंस है वो फॉर्म हो रहा है. तो कैसा चेंज हुआ यार? ये हो गया केमिकल चेंज क्योंकि न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है और ऐश भी फॉर्म होता है ना. तो जब हम कोल को बर्न कर रहे हैं ये सब सब्सटेंसेस जो हैं वो अलग प्रोडक्ट्स हैं एज कंपेयर टू द रिएक्टेड. तो डेफिनेटली क्या हुआ? ये केमिकल चेंज हुआ. चलो नेक्स्ट, मेल्टिंग ऑफ वैक्स. हाँ, जब हम बात करते हैं मेल्टिंग की यार, बस वैक्स अगर मेल्ट कर रही है तो सॉलिड से वो लिक्विड स्टेट में जा रही है, बट वो है तो अभी भी वैक्स. देखो यहाँ पे बर्निंग ऑफ कैंडल नहीं लिखा हुआ, मेल्टिंग ऑफ वैक्स है. एंड यही एक पार्ट था जहाँ मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स डिड इट रॉन्ग, क्योंकि यू गॉट कन्फ्यूज, बर्निंग से कन्फ्यूज हो गए. बट ये बात हो रही है मेल्टिंग की. सिर्फ वैक्स, सॉलिड वैक्स से लिक्विड वैक्स बन रहा है, कोई नया सब्सटेंस नहीं है. पहले भी वैक्स था, अब भी वैक्स है. कैसा चेंज हो गया? ये फिजिकल चेंज. नेक्स्ट, बीटिंग एल्यूमिनियम टू मेक एल्यूमिनियम फॉइल. तो बहुत ही सिंपल था यार, अभी भी एल्यूमिनियम ही है, तो कोई नया सब्सटेंस तो बना नहीं. कैसा चेंज हुआ? ये हुआ फिजिकल चेंज.
डाइजेशन ऑफ फूड, यार जब फूड हम जैसे खाते हैं कितने वेरियस फॉर्म्स में वो चेंज होता रहता है, कितने सारे न्यू सब्सटेंसेस बनते रहते हैं. बिगर सब्सटेंसेस जब ब्रोकन डाउन इनटू स्मॉलर वंस, कितनी एंजाइम्स हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, डाइजेस्टिव जूसेस हैं, जो बड़ा जो हमने फूड सब्सटेंस खाया है उसको स्मॉलर स्मॉलर पीसेस में कन्वर्ट करते रहते हैं, डाइजेस्ट करते रहते हैं. तो अगर हम बात करते हैं डाइजेशन की, वो कैसा चेंज है, केमिकल चेंज, बिकॉज न्यू सब्सटेंसेस आर बीइंग फॉर्म्ड. सो देयर यू गो, दिस वाज द फाइनल आंसर. फोटोसिंथेसिस, केमिकल डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर, फिजिकल बर्निंग ऑफ कोल, केमिकल मेल्टिंग ऑफ वैक्स, फिजिकल बीटिंग एल्यूमिनियम, फिजिकल डाइजेशन ऑफ फूड, केमिकल. अगर सारे सही आए तो मुझे 6 स्माइली फेसेस चाहिए चैट में. अगर 6 के 6 पार्ट्स आपके सही थे, देन आई वॉन्ट टू सी 6 स्माइली फेसेस इन द चैट. फटाफट से देखते हैं. हाय मधु, माही देखो, शुगर को अगर आपने पानी में डाल दिया तो कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा. शुगर शुगर ही है, पानी पानी ही है, कुछ नया तो फॉर्म नहीं हुआ ना. चाहे सल्यूट को सॉल्वेंट में डाला है यहाँ पे, अग्रीड, बट नथिंग न्यू इज बीइंग फॉर्म्ड आउट ऑफ इट. ओ आई कैन सी नाइस फेसेस, गुड, ऑसम. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है यार अपना. क्वेश्चन नंबर 2, क्या करना है, स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. ओके ओके, वी हैव टू डिसाइड. बच्चों वाला क्वेश्चन है कि ट्रू है कि फॉल्स है, ये तो हम कर लेंगे, ये तो बहुत ईजी हो गया. मगर हम कहाँ गड़बड़ करते हैं, वो कह रहे हैं कि अगर फॉल्स है तो करेक्ट भी करो स्टेटमेंट को. हम ये करना भूल जाते हैं यार एग्जाम में, तो हम इसको भी ध्यान से करेंगे, ठीक है. अब स्टेटमेंट नंबर 1, कटिंग अ लॉग ऑफ वुड इनटू पीसेस इज अ केमिकल चेंज. लॉग ऑफ वुड है हमारे पास, बड़ा सा वुड है, उसे कट कर दिया स्मॉल पीसेस में. ए पार्ट का आंसर सबसे पहले देखिए किसने दिया है, यस आकांक्षा, स्वीट वाटर विल बी फॉर्म्ड. हाय सुगना रामेश, एंड द फर्स्ट वन टू आंसर. यार बहुत बच्चों ने ना उनके जो एक्चुअल नेम्स है वो नहीं लिखे हुए हैं, इस चक्कर में मैं बोर्ड पे भी नहीं लिख पाती. एंड लेट्स सी, द फर्स्ट वन टू आंसर इज आकांक्षा, वेरी गुड. सी देखो, हो सकता है कि ऊपर नीचे मैंने कुछ नाम गलत पढ़ लियो, बिकॉज चैट बहुत जल्दी फास्ट मूव करती है ना. अगर आपको पता है कि आपने सबसे पहले दिया है तो बस गिव योरसेल्फ अ पैट, ठीक है, वेरी गुड आकांक्षा. मेरे अकॉर्डिंग आकांक्षा ने इस पार्ट का बिल्कुल सही आंसर दे दिया यार. सब बच्चे, अरे फिजिकल केमिकल कौन कह रहा है, अब ये तो अभी ट्रू एंड फॉल्स चल रहा है. अच्छा कटिंग, अच्छा ओके, यू हैव करेक्टेड द स्टेटमेंट. अरे तुम तो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल हो यार. कटिंग अ लॉग ऑफ वुड इनटू पीसेस इज अ केमिकल चेंज, दिस इज फॉल्स. एंड करेक्ट करके आप लोगों ने आंसर भी दे दिया कि वो फिजिकल चेंज है, ठीक है. फॉर्मेशन ऑफ मेन्योर फ्रॉम लीव्स इज अ फिजिकल चेंज. यार ये क्या है, पहले तो पता होना चाहिए मेन्योर क्या है, तभी आंसर कर पाओगे. लीव्स को डिके करके बनता है मेन्योर, जिसको हम फर्टिलाइजर्स की तरह फिर यूज करते हैं. फिजिकल चेंज क्या लगता है, विवेक इज सेइंग कि सेकंड भी फॉल्स है, ठीक है यार. आयरन पाइप्स कोटेड विद जिंक डू नॉट गेट रस्टेड इजीली. अगर आयरन के ऊपर आपने जिंक की कोटिंग कर दी तो वो इजीली रस्ट नहीं करेगा. क्या लगता है यार, ये ट्रू है कि फॉल्स है. निशा इज सेइंग कि ये तो ट्रू लग रहा है, ठीक है यार. आयरन एंड रस्ट आर द सेम सब्सटेंस, ये इंटरेस्टिंग है, दिस वन इज अ गुड वन. आयरन और रस्ट दोनों सेम है यार, ये कैसे पता करेंगे ये ट्रू है कि फॉल्स है. लेट्स सी सबसे पहले कौन आंसर करने वाला, ये वाला लेट्स सी थोड़ा टाइम लग रहा है चैट लोड होने में, कोई बात नहीं, आई होप आप देख पा रहे हो, वैसे कोई लैग नहीं है.
यस, फटाफट से अपना आंसर एक बार मुझे चैट में दे दो यार। ओके, ई पार्ट, ई नहीं, ई नहीं, डी पार्ट का पहले बताओ। आयरन एंड रस्ट, हाँ हाँ, नाउ आई कैन सी द चैट। चलो सोनिया, आयरन रस्ट आर द सेम सब्सटेंसेस, फॉल्स। ठीक है, डन। अच्छा, कंडेंसेशन ऑफ स्टीम इज नॉट अ केमिकल चेंज, कंडेंसेशन ऑफ स्टीम इज नॉट अ केमिकल चेंज। आप बता दो ई पार्ट का। स्टीम मतलब आप मान लो वाटर वेपर से, अब क्या वाटर वेपर से हम जा रहे हैं वाटर की तरफ, इट इज नॉट अ केमिकल चेंज, ई पार्ट। ध्यान से देखना, नॉट अ केमिकल चेंज लिखा है। सोचो सोचो, तनिष्का इज सेइंग ट्रू है। तो यार मुझे लग रहा है हर क्वेश्चन में रॉक स्टार्स बदलते जा रहे हैं अपने। कंडेंसेशन ऑफ स्टीम इज नॉट अ केमिकल चेंज का मतलब क्या हुआ कि वो केमिकल चेंज नहीं है, मतलब क्या हुआ, वो फिजिकल चेंज हुआ। चलो एक बार डिस्कस करते हैं सारे ये आंसर्स आप लोगों ने दिए, लेट्स क्रॉस चेक ऑल दीज आंसर्स। ठीक है, जो मेजॉरिटी मुझे आंसर दिखा, जो सबसे पहले आंसर दिखा वो मैंने लिख दिया, अब एक बार चेक करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड, लेट्स चेक ऑल दीज आंसर्स नाउ। कटिंग ऑफ लॉग, कटिंग अ लॉग ऑफ वुड, वुड को कट कर दिया यार, अभी भी वो है तो वुड ही, तो कोई न्यू सब्सटेंस नहीं बना। स्टेटमेंट क्या था, फॉल्स था। केमिकल चेंज नहीं है, कैसा चेंज है, वो फिजिकल चेंज है, करेक्ट भी कर दिया स्टेटमेंट। ठीक है यार, नेक्स्ट, फॉर्मेशन ऑफ मेन्योर फ्रॉम लीव्स, अगेन जब मैं आपको बता रही थी इसके बारे में, मैंने आपको बताया मेन्योर क्या होता है। आई कैन सी बहुत बच्चे अभी भी आंसर लिख रहे हैं। नो नालिनी, नॉट एट ऑल। बच्चा देखो, कभी भी यहाँ पे कोई भी टीचर आपको इग्नोर नहीं करेंगे, हो सकता है हमारी गलती से हम कोई कॉमेंट आपका मिस कर दे। ठीक है, अच्छा, न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है, लीव्स आर ब्रोकन डाउन। तो जो लीव्स का नेचर है और जो मेन्योर का नेचर है बहुत अलग है, कॉम्पोजिशन ही अलग हो गई, सब्सटेंस ही न्यू हो गया, तो वो क्या है, वो केमिकल चेंज है। तो स्टेटमेंट फॉल्स है, बिकॉज इट्स अ केमिकल चेंज। आयरन पाइप्स कोटेड विद जिंक, अच्छा मुझे, मैं आपसे पूछने लगी थी इस प्रोसेस का नाम क्या है, इट्स ऑन द बोर्ड नाउ, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। ठीक है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है यार, अगर जिंक की कोटिंग आ गई आयरन के ऊपर तो वो रस्ट इजीली नहीं होगा, बिल्कुल सही बात है यार, ट्रू। आयरन एंड रस्ट आर द सेम सब्सटेंस, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है यार, यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, इसको ध्यान से देखेंगे, ये सेम सब्सटेंस नहीं है। आयरन क्या है, Fe, रस्ट क्या है, Fe2O3, और एक्चुअली में Fe2O3.xH2O, क्योंकि मॉइस्चर भी तो होता है ना उसमें। तो फॉल्स है ये स्टेटमेंट, दे आर डिफरेंट सब्सटेंसेस। अब आपको एक नई चीज पता चली कि आयरन का सिंबल क्या होता है, Fe होता है। किस किस को पहले से ही पता था यार, किस किस को पहले से पता था कि आयरन का सिंबल Fe होता है, लेट्स सी, ये बताना मुझे। ओ, लॉट ऑफ यू न्यू, नालिनी न्यू अबाउट दिस, समायरा, तन्वीर, क्या बात है यार, बहुत बच्चों को पता था ये तो। ठीक है, वेरी गुड, सो यू अंडरस्टूड दिस, कंडेंसेशन ऑफ स्टीम इज नॉट अ केमिकल चेंज, बिल्कुल ट्रू है। बच्चा ध्यान से, आपने गड़बड़ कहां करी, जो बच्चे इसको फॉल्स कह रहे थे, नॉट नहीं पढ़ा आपने, पढ़ा कंडेंसेशन ऑफ स्टीम तो केमिकल चेंज है, तो आपने गलत क्वेश्चन रीड कर लिया। इसी से एक हैबिट डालेंगे हम कि यार क्वेश्चन हमें बिल्कुल सही तरीके से रीड करना है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, आता हुआ गलत हो जाएगा। नॉट अ केमिकल चेंज, वो खुद ही कह रही है तो फिजिकल चेंज है, तो स्टेटमेंट क्या हो गई, ट्रू हो गई। तो बस ये रहे आपके फाइनल आंसर, फॉल्स फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। I want to see five of your favorite emojis in the chat if you got all of them right. फटाफट से सारे पांच अगर सही थे तो that's nice Akanksha, periodic table है।
Yes, Uma, definitely reply aayega. Good, I can see so many emojis in the chat. It's a colorful chat right now. And I'm happy to see this colorful chat. Chalo, next question number 3. Fill in the blanks. When carbon dioxide is passed, ye kaise bachcho wale question hai. So, jo true and false, fill in the blanks, ye to I'm sure aap log sab kar pa rahe hoge. Evi ghabrate ho. Exam se ghabrane ki need hi nahi hai. You people know everything. This is the proof. Okay. When carbon dioxide is passed through lime water, it turns milky due to the formation of. कार्बन डाइऑक्साइड को हमने लाइम वाटर से पास किया, वो मिल्की क्यों हो रहा है, क्या फॉर्म हो रहा है? कुछ बच्चे कह रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रहा है. कार्बन डाइऑक्साइड तो पास हो रहा है. ध्यान से सोचो आशुतोष. गुड उत्कर्ष. हाय मोहम्मद शहजाद. वेरी गुड आकांक्षा. आकांक्षा सिंह, कैल्शियम कार्बोनेट बन जाएगा. ठीक है, यही से स्टार्ट करते हैं. कार्बन डाइऑक्साइड को जब हमने पास किया लाइम वाटर से, तो क्या बन रहा है यार? कैल्शियम कार्बोनेट बन रहा है. वो जो मिल्कीनेस दिखती है हमें, जो हम बोल रहे हैं कि मिल्कीनेस आ गई, वो किसकी वजह से वो आ रहा है? बिकॉज ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. सो दैट वॉज द करेक्ट आंसर गिवन बाय आकांक्षा. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. वेरी गुड अर्णव, वेरी गुड धनु, वेरी गुड ऑल्फ. यस आशुतोष, अब बिल्कुल करेक्ट है. डन, गुड. चलो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. द केमिकल नेम ऑफ बेकिंग सोडा इज. ये वाले सारे क्वेश्चन मैं आपको करा देती हूँ एक बार, क्योंकि आंसर भी साथ में आ रहा है. बट आप चैट में जरूर अपने गेसेस लिखते रहना, ठीक है? बाय चांस आप कुछ और सोच रहे हो. केमिकल नेम ऑफ बेकिंग सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट. एंड आपको सिंबल्स भी साथ में दिए हुए हैं. सोडियम, इसको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहते हैं. सोडियम Na, हाइड्रोजन कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट. तो बेकिंग सोडा बोले या सोडियम बाइकार्बोनेट बोले या NaHCO3 बोले या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बोले, सब सेम चीज है यार. सब कुछ सेम है. केमिकल नेम है वो बेकिंग सोडा का, ठीक है? हाय अल्पना. ऑल राइट, यस करेक्ट आकांक्षा, यस तपस्विनी, यस वेरी गुड तन्वी. टू मेथड्स टू प्रिवेंट रस्टिंग ऑफ आयरन. यार यहाँ पे पेंटिंग गिवन है, पेंट कर दिया, गैल्वेनाइजेशन, जिंक की कोटिंग कर दी आयरन ऑब्जेक्ट पे. बट आई वांट टू नो फ्रॉम यू एनी अदर टू प्रोसेसेस. चलो लेट्स सी अब कौन बताएगा. कोई भी दो प्रोसेसेस. वेरी गुड अर्णव, वेरी गुड निशा, वेरी गुड बबलू. बच्चे एक बार अपना फिर से नाम लिखना. अलॉइंग करेक्ट, तेजस करेक्ट, नालिनी करेक्ट, नारेन करेक्ट, उमा करेक्ट, उमा हाय, ग्रीसिंग लक्ष करेक्ट, ऑयलिंग आशुतोष, वेरी गुड यार, वेरी गुड अर्णव, ऑसम, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड. सी द मेन पर्पज इज हम आयरन के ऊपर कोई एक लेयर ला रहे हैं ताकि जो वो कॉन्टैक्ट है मॉइस्चर के साथ, वो जो कॉन्टैक्ट है एयर के साथ, मॉइस्चर के साथ बेसिकली, वो ना हो पाए. अब चाहे वो पेंटिंग से प्रिवेंट हो, चाहे वो गैल्वेनाइजेशन से हो, चाहे ऑयलिंग से हो, चाहे ग्रीसिंग से हो, चाहे कैसे भी हो, चाहे अलॉय कर लो. बट अलॉय आप एक्चुअली हर बार तो नहीं बना पाओगे आयरन का, बट हाँ आंसर फिर भी सही है. Changes in which only dash properties of a substance change are called physical changes. जिसमें खाली physical properties change होती है, physical properties जो हम देख सकते हैं, like shape change हम देख सकते हैं, size we can see, physical state we can see, तो वो क्या होती है? Physical properties. और ऐसे changes को हम क्या बोलते हैं? Physical changes बोलते हैं. Changes in which new substances are formed, we all know that is a chemical change. पूरा chapter ही यही है, पूरे चैप्टर में हमने पढ़ा ही है ये कि वो कैसे चेंजेस होते हैं. और वो होते हैं केमिकल चेंजेस. यस लक्ष्य करेक्ट, गुड निशा. तो यार इसी के साथ हमारा ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया, जो हमने फटाफट से बहुत अच्छे से सॉल्व कर दिया. ऑल राइट, चलो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन.
When baking soda is mixed with lemon juice, bubbles are formed with the evolution of a gas. मुझे सिर्फ ये गैस बता दो कौन सी है. That's it. What type of change मुझे खुद समझ आ जाएगा अगर आपने गैस बता दी. Explain तो I'll मैं ही कर दूंगी आपको फटाफट से. केमिकल चेंज करेक्ट. उमा थोड़ा सा आंसर गलत है. अर्णव करेक्ट. आशुतोष करेक्ट. विवेक करेक्ट. लक्ष्य थोड़ा सा और सोचो बच्चा. आई बॉल गलत. थोड़ा सा सोचो. तेजस थोड़ा सा और सोचो. समायरा करेक्ट. ओके नव. निशा करेक्ट. वेरी गुड श्रेया. शालिनी तपस्विनी बिल्कुल सही बिल्कुल सही. कार्बन डाइऑक्साइड जो बच्चे हाइड्रोजन या नाइट्रोजन लिख रहे हैं प्लीज इस क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे एक बार. बेकिंग सोडा को जब लेमन जूस के साथ मिक्स किया था बेकिंग सोडा में क्या था NaHCO3 था. उसमें से CO2 गैस निकल जाती है कार्बन डाइऑक्साइड. तो न्यू सब्सटेंसेस बन रहे हैं. तो कैसा चेंज हुआ ये हुआ केमिकल चेंज. और बस यही एक्सप्लेन करना है यार एग्जाम में. यू जस्ट हैव टू मेंशन कि जब हमने मिक्स किया तो गैस निकली कार्बन डाइऑक्साइड. एंड क्योंकि वो एक न्यू सब्सटेंस है जो फॉर्म हो रहा है. इट्स अ न्यू सब्सटेंस विच इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम बेकिंग सोडा विच इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम लेमन जूस. तो कैसा चेंज हुआ ये हुआ केमिकल चेंज. बेकिंग सोडा तो वैसे भी सॉलिड होता है. लेमन जूस आप उसमें कुछ लिक्विड ऐड कर रहे हो और एक गैस निकल रही है. सब्सटेंस तो बिल्कुल न्यू हो गया. यस ऑल राइट. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. हे बाय द वे फॉर द वंस हुव जस्ट जॉइंड अस तनवीर वाई आएगा W नहीं आएगा. ठीक है जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन करा है सेशन एक बार फटाफट से हिट द लाइक बटन फॉर द सेशन ऑल्सो. एंड आई वॉन्ट यू टू पार्टिसिपेट. बहुत ही इंटरेक्टिव सेशन चल रहा है. बहुत सारे बच्चों के नाम आ चुके हैं अभी स्मार्ट बोर्ड पे. आपका भी आ सकता है फ्यूल क्विकली आंसर. ठीक है ऑल राइट चलो. अच्छा तुम लोगों ने क्वेश्चन रीड करके आंसर भी दे दिया. तुम लोग कितने स्मार्ट हो रॉक स्टार्स हो विदाउट अ डाउट. ओके व्हेन अ कैंडल बर्न्स बोथ फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस आर टेकिंग प्लेस आइडेंटिफाई दीज चेंजेस. उन्होंने आधा तो आपको हेल्प ही कर दिया कि कैंडल बर्न करने पे फिजिकल चेंज भी हो रहा है केमिकल चेंज भी हो रहा है. आपको आइडेंटिफाई करना है कैसे हाउ एक्सप्लेन करना है और फिर एक और एग्जाम्पल देना है ऐसा ही. आइस आइस क्या लिख रहे हो. अच्छा चलो लेट मी एक्सप्लेन दिस. ध्यान से देखेंगे इसमें हम बात कर रहे हैं कि कैंडल को हम क्या कर रहे हैं हम बर्न कर रहे हैं. फिजिकल चेंज भी हो रहा है केमिकल चेंज भी हो रहा है. जो वैक्स है वो सॉलिड से बन रही है लिक्विड. तो जब वैक्स मेल्ट कर रही है वो कैसा चेंज है वो फिजिकल चेंज है. यहां तक किसी को डाउट. बट अब जब ये लिक्विड वैक्स वेपराइज करेगी बर्न करने पे जब ये लिक्विड वैक्स वेपराइज कर जाएगी तो बहुत सारे न्यू सब्सटेंसेस बन जाएंगे. कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा. सूट फॉर्म हो जाएगा. वाटर वेपर फॉर्म हो जाएगा. हीट लाइट सब कुछ नया फॉर्म हो रहा है. तो बर्निंग ऑफ दैट वैक्स इज अ केमिकल चेंज. तो मेल्टिंग आपका कैसा है फिजिकल चेंज है वैक्स का मेल्ट करना. बट बर्न करने से क्योंकि न्यू सब्सटेंसेस बन रहे हैं वो क्या है केमिकल चेंज है. ठीक है चलो और देखते हैं और क्या एग्जाम्पल हो सकता है. बर्निंग ऑफ एलपीजी. एलपीजी यार एक बार मुझे चैट में एलपीजी की फुल फॉर्म बताना क्या है. देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा. यस आई बॉल नाम तो बताओ बच्चा. सबसे पहले देखते हैं कौन बताएगा. वेरी गुड सवंता करेक्ट आंसर. एलपीजी की सबसे पहले फुल फॉर्म कौन बताएगा. लेट्स सी लिक्विड पेट्रोलियम गैस. उत्कर्ष थोड़ा सा गलत. यस नारिन करेक्ट. लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस. यस समायरा करेक्ट. आशुतोष बलराज ऑल ऑफ यू आर राइट. तो जब हम एलपीजी की बात करते हैं लिक्विड पेट्रोलियम गैस की जब हम बात करते हैं उसमें लिक्विड फॉर्म में अभी प्रेजेंट है सिलेंडर में. वो जैसे ही वो बाहर आता है वो गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है. तो ये तो फिजिकल चेंज हो गया. मगर आप जब हम इसे बर्न करते हैं इट अंडरगोज अ केमिकल चेंज. क्यों. क्योंकि न्यू सब्सटेंसेस फॉर्म हो जाते हैं. बर्निंग में इजी है. कार्बन डाइऑक्साइड तो हमें पता ही है हो ही जाएगा है ना.
So, this was another example and this is how you have to present the answer. सबसे पहले आप explain करोगे कि candle wax में physical change कैसे melting of wax है, chemical change कैसे burning of wax है and then you can give any other example. यहाँ पे हमने example दिया है burning of LPG. बहुत बच्चों ने chat में I can see answer दिया हुआ digestion को लेके, that is also right. जब हम कुछ खा रहे हैं, हम जब chew कर रहे हैं खाना, तो physical change है क्योंकि size and shape change हो रहा है. मगर जब डाइजेशन हो रहा है तब केमिकल चेंज भी हो रहा है क्योंकि ऑफकोर्स बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, बहुत सारे जूसेस हैं जो न्यू सब्सटेंस बना रहे हैं, जो मैक्रोमोलिक्यूल्स जो बड़े बड़े फूड के पार्टिकल्स थे उनको सिंपल पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर रहे हैं. दैट इज एब्सोल्युटली राइट. यस, वेदरिंग ऑफ रॉक्स इज अनदर एग्जाम्पल. अगर आपसे दो एग्जाम्पल पूछे तो आप वेदरिंग ऑफ रॉक्स भी लिख सकते हो. देखो, रॉक्स का साइज एंड शेप अगर चेंज हो रहा है वो फिजिकल चेंज हुआ, मगर धीरे धीरे, यस बच्चा दोनों ही होगा, धीरे धीरे ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीडेशन भी हो रहा है ना, वाटर के साथ एडिशन होगा या रिएक्शन होगा, तो वाटर के साथ भी रिएक्शन हो रहा है, हाइड्रोलिसिस भी हो रहा है, तो केमिकल चेंज भी हो रहा है, तो वेदरिंग ऑफ रॉक्स भी आप एग्जाम्पल दे सकते हो. बिल्कुल बिल्कुल, यस गौरमा, करेक्ट. ऑलराइट, चलो. हाउ वुड यू शो दैट सेटिंग ऑफ कर्ड इज अ केमिकल चेंज. देखते हैं यार, जब हम बात करते हैं कर्ड की, हमें पता है कि मिल्क से हम कर्ड बना रहे हैं. अब यार मिल्क और कर्ड कितने अलग सब्सटेंसेस हैं, टेस्ट भी अलग है, स्मेल भी अलग है, प्रॉपर्टीज भी अलग है, ये चेंज इरिवर्सिबल भी है ना. तो कर्ड इज ए न्यू सब्सटेंस दैट इज बीइंग फॉर्म्ड, इसलिए वो केमिकल चेंज है. बस यही हमको बताना था. वेरी गुड गायत्री, गायत्री सिंह, क्योंकि न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है यार, वही कैच है. सारे क्वेश्चंस का एक ही कैच है, अगर हम बात कर रहे हैं केमिकल चेंज की मतलब कुछ न्यू बन रहा होगा. मिल्क और कर्ड अलग अलग सब्सटेंसेज हैं, उनका टेस्ट अलग है, उनका स्मेल अलग है, उनकी प्रॉपर्टीज भी अलग है. तो क्या हो रहा है, नया सब्सटेंस बन रहा है, और नया सब्सटेंस जब भी बनता है, कॉम्पोजिशन जब भी चेंज होती है, ऐसे चेंजेस को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं केमिकल चेंज. यस करेक्ट. ऑल राइट, चलो. एक्सप्लेन व्हाई बर्निंग ऑफ वुड एंड कटिंग इट इनटू स्मॉल पीसेस आर कंसिडर्ड टू बी टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेंजेस. यार देखो, उन्होंने आपको हिंट दे दी, क्वेश्चन में ही हिंट दे दी है कि दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेंजेस हैं, बर्निंग ऑफ वुड एंड कटिंग इट इनटू स्मॉल पीसेस. तो हमें हिंट तो मिल चुकी है. बर्निंग की हम जब भी बात करते हैं, नए सब्सटेंस बनते हैं, ऐश बन रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, तो वो तो केमिकल चेंज है. पर जब हम कट करते हैं वुड को, तो हम इन अ वे शेप एंड साइज ही तो चेंज कर रहे हैं, है तो एसेंशियली वुड ही, नो न्यू सब्सटेंस इज बीइंग फॉर्म्ड, तो इन दैट केस दैट्स अ फिजिकल चेंज. यस बिल्कुल, इसमें देखो वाटर वेपर भी बन जाएगा, बिल्कुल बनेगा यार, हीट लाइट भी रिलीज हो रही है. Yes, cutting of wood is physical because it's the same substance. Absolutely right. Yes, Hitesh, correct. Very good. Very good, Gayatri. Very good, Laksh. Magar, burn kar doge to wo chemical change hai. Next question. Isko aapko present kaise karna hai? Ye aap dhyan se dekho. This is how you have to present the answer. Burning of wood aapka chemical change hai kyunki new substances ban rahe hain. Ash, carbon dioxide, water vapor, sab new substances hai, right? कटिंग ऑफ वुड आपका फिजिकल चेंज है. क्यों? क्योंकि कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा. सो वेल डन, सो फार सो गुड, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है, अच्छे से रिवाइज करके आए हो, मुझे पता चल रहा है. डिस्क्राइब हाउ क्रिस्टल्स ऑफ कॉपर सल्फेट आर प्रिपेयर्ड. देखो बहुत ही सिंपल तैयारी हमने डिस्कस किया था. एक बीकर लिया हमने, इसको बीकर कहते हैं, ये जो ऐसा मक्सा दिख रहा है ये बीकर है. थोड़ा हम केमिस्ट्री के भी टर्म्स अब सीखेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत जल्द अब लैब में जाओगे, यू नीड टू नो. ये बीकर है, इसमें हमने पानी लिया, थोड़ा सा हमने इसमें एसिड ऐड कर दिया, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, सम ड्रॉप्स वी एडेड, एंड देन व्हाट हैव वी एडेड, वी एडेड कॉपर सल्फेट. यहां तक किसी को कोई भी डाउट? ठीक है.
फिर उसे ट्रांसफर करके हमने क्या करा, हमने उसे हीट कर दिया टू प्रिपेयर अ सॉल्यूशन, वो डिसॉल्व कर जाएगा, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, हम इसे इन अ वे बॉइलिंग स्टार्ट कर रहे हैं हम इसकी। जब आप बॉइलिंग स्टार्ट करोगे आप और कॉपर सल्फेट इसमें ऐड कर सकते हो, तो करते रहो ऐड करते रहो जब तक वो डिसॉल्व हो रहा, करते रहो टिल अ पॉइंट कम्स व्हेन नो मोर कॉपर सल्फेट कैन बी एडेड। अब इस स्टेज पे आप क्या करोगे, फिल्टर कर लोगे और उसको कूल डाउन होने के लिए छोड़ दोगे। हमने बॉइल किया था, गर्म हो गया ना, अब उसे ठंडा करने के लिए छोड़ दो और डिस्टर्ब नहीं करना। जितना आप इसको कम डिस्टर्ब करोगे उतने अच्छी प्यारी क्रिस्टल्स बन जाएंगी। बस हमें मिल गई कॉपर सल्फेट की क्रिस्टल्स एंड दिस इज हाउ यू हैव टू प्रेजेंट योर आंसर। सो दीज आर द 3 स्टेप्स दैट यू नीड टू मेंशन। डन। मिक्सिंग ऑफ वॉटर विथ कॉपर, येस करेक्ट, थैंक यू विवेक, येस हितेश करेक्ट, हाय गौरमा, गुनगुन, जब हम वेदरिंग ऑफ रॉक्स की बात करते हैं, रॉक्स का साइज चेंज हो रहा है, छोटे होते जा रहे हैं, वो शेप चेंज हो रहा है, वो फिजिकल चेंज है, वो स्टिल रॉक्स है, बट बहुत सारे ऐसे रिएक्टेंट्स होते हैं जिनसे वो रिएक्ट भी कर रहे हैं, ऑक्सीजन से वो रिएक्ट करते हैं, वाटर उनमें ऐड हो जाता है या वाटर से वो रिएक्ट भी करते हैं, तो न्यू सब्सटेंसेस भी ड्यूरिंग दिस प्रोसेस बनते हैं, तो दैट इज अ केमिकल चेंज, तो बोथ फिजिकल एंड केमिकल। यस, कीप स्टिरिंग, करेक्ट, हाय आयुष। All right, next question. Explain how painting an iron gate prevents it from rusting. अरे ये तो बहुत ही क्यूट सा क्वेश्चन हो गया। आयरन है हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आयरन का, उस पर अटैक करने के लिए मॉइस्चर हमेशा तैयार है, ऑक्सीजन हमेशा तैयार है, दोनों तैयार है कि आज हम अटैक करेंगे आयरन पे, बिल्कुल दे आर कमिंग फॉर दिस अटैक। बट अगर हमने ऐसा होने दिया तो ये जो आयरन ऑब्जेक्ट है ना यार, वो रेडिश ब्राउन में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि उस पर रस्ट फॉर्म हो जाएगी। There your knowledge will play a role. अब आपको पता है कि अगर हम इस पर पेंट कर देंगे पहले ही, अगर हमने पेंट कर दिया आयरन ऑब्जेक्ट पे, तो जो कॉन्टैक्ट है उस आयरन ऑब्जेक्ट का ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ, वो ब्रेक हो जाएगा, और जैसे ही वो कॉन्टैक्ट ब्रेक हो गया, इन अ वे हमने क्या किया, हमने रस्टिंग को प्रिवेंट कर दिया, क्योंकि देखो जो नेसेसरी कंडीशन थी रस्टिंग की वो फुलफिल ही नहीं होगी, ऑक्सीजन होना चाहिए, मॉइस्चर होना चाहिए, पेंटिंग से दोनों ही नहीं हो पा रहा। सो इन अ वे Your knowledge can help iron objects, it can prevent iron objects from rusting. So painting an iron gate prevents it from rusting and this is how you have to present the answer. Bilkul easy questions hai ye wale. Painting can actually prevent the contact of iron from oxygen and moisture and yehi to karna hai rusting prevent karne ke liye. This is what we have to do. Correct, Samaira. Contact of iron air is blocked. Yes. Yes, अश्विनी, वेरी गुड, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे ये दो क्वेश्चंस जो अब आएंगे ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस है, ध्यान से देखेंगे इन क्वेश्चंस को, ठीक है। यस यस बच्चा, ध्यान से देखो। द गैस वी यूज इन द किचन इज कॉल्ड LPG, पता है हमें। इन द सिलेंडर इट एग्जिस्ट एज अ लिक्विड, अभी हमने डिस्कस किया था। व्हेन इट कम्स आउट इट बिकम्स अ गैस, ये भी हमने डिस्कस किया था। अब ये चेंज कैसा है, पहले आपको ये चेंज ए गेस करना है, बट अगर हमने उसे बर्न कर दिया, उस चेंज को हम क्या कहेंगे, वो हमारा सेकंड चेंज हो गया। आपको ये दोनों चेंजेस आइडेंटिफाई करना है और बेस्ड ऑन दैट आपको सही आंसर गेस करना है। देखो आंसर क्या सही है वो तो हम डिस्कस करेंगे, मुझे बस ये बता दो ए और बी कैसे चेंजेस हैं। ए कैसा चेंज है, वो लिक्विड से गैस बन रहा है, चेंज ए, बस चेंज ए मुझे बताना क्या है, देखते सबसे पहले कौन बताएगा। अर्णव इज सेइंग ए जो है ना, अर्णव की बात कौन कौन अग्री करता है अर्णव के साथ। अर्णव कह रहे हैं जो ए है वो फिजिकल चेंज है। हाउ मेनी ऑफ अस आर अग्रीइंग विद अर्णव,
चलो बी बताओ, चेंज बी, जब वो बर्न हो रहा है तब क्या है? हितेश, मैजिकल मैजिकल करेक्ट बता रहे हो बेटे यार, आपका नाम क्या है? अदराश। दोनों ए से बच्चे, अदराश। अदराश कह रहे हैं कि जो सेकेंड चेंज है ना वो केमिकल है। अब जिस जिस बच्चे का यही आंसर है यार, मुझे एक बार दो स्माइलीज भेज दो चैट में, इफ यू आर ऑल्सो गेटिंग द सेम आंसर। टू स्माइलीज फटाफट से। अकीरा, गुनगुन, हल्की सी भी कॉम्पोजिशन चेंज हो जाती है ना, हम उसको बोलते हैं कि कोई नया सब्सटेंस बन रहा है। बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स हैं वो। आप इसको इस तरीके से समझो कि मैं मान लो बोल रही हूँ H2O वाटर है, अगर मैं O हटा दूँ खाली H2 है, वो हाइड्रोजन है। अब हाइड्रोजन और वाटर कितने अलग अलग सब्सटेंसेज हैं, है ना? तो हल्का सा भी कॉम्पोजिशन जब चेंज होता है केमिस्ट्री में, अगर आप ये लिखोगे कि कोई नया सब्सटेंस बन रहा है, दैट इज गोइंग टू बी एब्सोल्युटली राइट। सो मेनी ऑफ यू अग्री, ऑसम, ऑल राइट। चलो चेंज है, लिक्विड से क्या हो रहा है, गैस हो रहा है ना, तो इन अ वे लिक्विड स्टेट से गैशियस स्टेट आ रहा है तो वो अभी भी एलपीजी, इट्स अ फिजिकल चेंज। एलपीजी में मेजरली प्रोपेन और ब्यूटेन होता है, ठीक है? अगर आपसे कोई पूछता है देन यू कैन डेफिनेटली मेंशन दैट, ऑल राइट। बट जब हमने इसको बर्न कर दिया यार, बर्न करते ये वर्ड आज सबसे ज्यादा आया, कार्बन डाइऑक्साइड, तो क्या हो गया ये केमिकल चेंज, क्योंकि न्यू सब्सटेंसेस फॉर्म हो गए, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रहा है। पहले क्या कहा मैंने आपको, प्रोपेन और ब्यूटेन होता है मेजरली, राइट? तो बस प्रोसेस बी इज अ केमिकल चेंज, खाली ये स्टेटमेंट ठीक है। ए केमिकल नहीं है, ए फिजिकल है, बोथ केमिकल नहीं है, नॉन केमिकल भी नहीं है, सो दिस वॉज द करेक्ट आंसर। हाँ, प्रोपेन ब्यूटीन होता है, प्रोपेन एंड ब्यूटेन एलपीजी में, बाद में बर्न करके कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, अलग सब्सटेंस बन रहा है। चलो वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे ये वाला टेम किया वैसे ही नेक्स्ट कर दो यार। डू यू लाइक कुकिंग, ये कैसा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट क्वेश्चन है समायरा? आई लाइक ईटिंग। चलो आ जाओ बैक टू द क्वेश्चन। एनएरोबिक बैक्टीरिया डाइजेस्ट एनिमल वेस्ट एंड प्रोड्यूस बायोगैस, ये एक चेंज ये है। द बायोगैस इज देन बर्न एज अ फ्यूल, चेंज भी है। फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर गिवन टू यू, हैव टू चूज द करेक्ट वन। एनएरोबिक बैक्टीरिया कौन सा होता है यार, वो जो ग्रो नहीं कर सकता, जो नहीं रह सकता ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ठीक है? अब बताओ कि क्या हो रहा है यहाँ पे, बोथ केमिकल। चलो देखते हैं, पहला डेफिनेटली केमिकल, करेक्ट। क्या हो रहा है, एनिमल वेस्ट जो है हमारा कन्वर्ट हो रहा है बायोगैस में, न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है, तो जो प्रोडक्शन हो रही है बायोगैस की, नया सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। बायोगैस में मेजरली मीथेन होता है, CH4। धीरे धीरे समझोगे, सारे टर्म्स आपको एकदम से खुद याद हो जाएंगे, ठीक है? बिल्कुल। चलो नेक्स्ट देखते हैं, बायोगैस में मैंने क्या बोला, मीथेन होता है, क्या होता है, CH4, ये याद रखना, थोड़ा सा हेल्प होगा आगे, ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं। हाँ बोथ वाला सही है बच्चा। चलो अब हमने क्या किया, इस बायोगैस को बर्न कर दिया, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस अदर सब्सटेंसेस विल बी फॉर्म्ड। कार्बन डाइऑक्साइड था और अदर सब्सटेंसेस फॉर्म हो गए। बायोगैस में क्या कहा था, मीथेन, CH4, अब क्या बन रहा है, CO2, तो क्या हो रहा है, न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। बस बिल्कुल सही, ऑल ऑफ यू आर राइट। तो बोथ आर केमिकल चेंजेस, ए एंड बी।
Yes, correct, Ayush. Nairon, Indu, Kiran, correct. Nice, Arnav. Very good, all of you. And with this, we've come to the end of the entire NCERT. Jitte questions is chapter mein given the, we've covered it all. We've come to the end of this session. Magar maine promise kiya tha ki agar ye session aapne bahut hi interactive way mein kiya, to hum next mentee karenge. How many of you want ki yaar agla session ek mentee session ho jaye? करें इस चैप्टर पे मेंटी, क्योंकि प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छी है. तो यार नॉलेज आप लोगों को पूरी है. नाउ आई वांट टू चेक कि स्पीड कैसा है, कितने ज्यादा स्पीड से आप करेक्टली आंसर्स दे पा रहे हो. आंसर्स तो करेक्ट दे रहे हो. ओके आर्यन, ओ लॉट ऑफ यू वांट मेंटी क्विज. चलो प्रॉमिस. नाइस, ठीक है, डन. बिल्कुल मेंटी क्विज करा देंगे, टेंशन मत लो, पढ़ते रहो बस. और अगर अभी तक सेशन लाइक नहीं किया लाइक कर दो, अगर सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, अगर एनरोल नहीं किया पेरेंट क्लब के लिए तो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, फटाफट से एनरोल कर दो यार. 10th नवंबर को एक वेबिनार होगा जो ना सिर्फ आपके लिए बट आपके पेरेंट्स के लिए भी, स्पेशली आपके पेरेंट्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है. चेतना मैम विल बी होस्टिंग दैट, तो ऑल द मोर रीजन यू शुड नॉट मिस इट फॉर एनीथिंग. फटाफट से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, एनरोल कर लो, रजिस्टर कर लो, क्योंकि 10th नवंबर बस हार्डली जस्ट अ वीक टू गो. यस, भूलना नहीं है डेट, हम तो रिमाइंड कराते रहेंगे वैसे आपको. क्यों इम्पोर्टेंट है यू ऑल नो यार, आपको बहुत अच्छे से पता है कि जब आप लोगों को इतने सारे डाउट्स आते हैं, इमेजिन पेरेंट्स को तो कितना कुछ, दे हैव टू मैनेज सो मच. सो ऑब्वियसली दे वुड ऑल्सो बी हैविंग अ लॉट ऑफ डाउट्स, स्पेशली रिलेटेड टू यू, स्पेशली रिलेटेड टू योर ग्रोथ. And all those doubts can be addressed. So yes, go ahead and let your parents know about this webinar. And for the ones who are constantly asking ki ma'am English kaise improve karni hai, so your solution is right there on the screen right now. Fatafat se ek aur link aapko milega for this English speaking program. And kya hoga yaar usme, aapko two teacher advantage, which is a very big advantage. Two teacher advantage is always a very big advantage. आपको कैम्ब्रिज सर्टिफाइड टीचर्स एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड वे में करिकुलम प्रेजेंट करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप स्क्रैच से सीखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक स्ट्रक्चर्ड वे में लर्निंग हो. कई बार नॉलेज बहुत अच्छे से होती है वो डिलीवर नहीं हो पाती, बट यहाँ पे यू कैन स्टे रेस्ट अश्योर्ड कि वो डिलीवरी बिल्कुल परफेक्ट होने वाली है एंड आपकी लर्निंग बिल्कुल ऑन पॉइंट होने वाली है. प्लस यू विल गेट एक्सेस टू बायजूस इंग्लिश ऐप एज वेल, एंड 2 महीने के अंदर अंदर आप बन जाओगे सुपर कॉन्फिडेंट. So what are you waiting for? Quickly go and 999 rupees में बस आप ये प्रोग्राम ले सकते हो. Definitely go ahead. And ma'am, when is the next session? बिल्कुल आएंगे next session details में भी. Yes, yes. हाँ, correct Samaira. Yes. All right. ये बहुत helpful है, क्योंकि देखो सिर्फ एग्जाम की पर्पज से नहीं, इंग्लिश एक सब्जेक्ट नहीं है यार जो पास करना है, इंग्लिश अब बेस है फॉर एवरीथिंग. जो भी आप आगे करोगे, दिस इज वन लैंग्वेज दैट इज गोइंग टू गो विद यू फॉर इयर्स टू कम. सो लेट्स मास्टर दिस एट अ वेरी अर्ली स्टेज, राइट? सो गो हेड एंड अवेल कर लो फटाफट से ये. एंड नोट्स कहाँ मिलते हैं, सबको पता है, सब चैट में पहले ही लिख रहे हैं कि मैम टेलीग्राम पे नोट्स मिल जाएंगे. बिल्कुल मिल जाएंगे यार. So yes, go ahead, join our Telegram group as well, क्योंकि सारे PDFs जाते हैं directly on Telegram. ये तो I think I have said it enough. I hope सबने लाइक कर लिया है, I hope सबने सब्सक्राइब कर लिया है, बेल आइकन हिट कर लिया है, एंड जो नेक्स्ट सेशन की डिटेल्स पूछ रहे हैं यार, ये बेल आइकन हिट करो फटाफट से, जो अगला सेशन आपको पता चल जाएगा कब नेक्स्ट केमिस्ट्री का सेशन है या कोई भी सब्जेक्ट का सेशन, यू विल गेट टू नो, डोंट वरी. हाय रजनी, यस यस मेहका, ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्शन है, वाटर के साथ भी है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ भी है. वेरी नाइस, सो स्वीट ऑफ यू गायत्री. अच्छा, जाने से पहले हमने बात करी थी कि लाइम वाटर जो था वो मिल्की हो रहा था, है ना?
किसकी वजह से हो रहा था ये तो डिस्कस हो गया. इफ यू रिमेंबर द गैस रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, यू विल लीव योर आंसर्स इन द कॉमेंट सेक्शन राइट आफ्टर दिस लाइव सेशन. क्यों हो रहा है? ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, वो तो हमने किया था, बट कौन सी गैस थी? इफ यू रिमेंबर दैट, डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन राइट आफ्टर दिस लाइव सेशन एंड आई विल सी ऑन द नेक्स्ट क्लास. नेक्स्ट क्लास में मेंटी क्विज होगा, सो यू बेटर बी रियली वेल प्रिपेयर्ड. All right, keep smiling, keep working hard, keep revising. I'll see you super soon. Take care. Bye-bye.